नमस्ते दोस्तों, अभी फार्म में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे बकरियों की बैलेंस फीड के बारे में। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। दोस्तों, बकरी पालकों में 50% से ऊपर लोगों को ये पता ही नहीं है कि बकरियों के लिए भी बैलेंस फीड आती है, जैसे कि ब्रॉयलर के लिए आती है। और जिन लोगों को ये पता भी है, उनमें से भी 80 to 90% लोग इस फीड का इस्तेमाल नहीं करते हैं। वो लोग नॉर्मली चोकर, भुस्सी, खल्ली, इन्हीं सब चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, जो कि ना तो बकरी पालन के लिए सही है और ना ही गाय भैंस पालन के लिए। अगर आप 2-4 पशु पक्षी अपने घर में शौक से पालते हैं तो आप उसे कुछ भी दे सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। मगर जब आप उसे फार्म में पालते हैं तो उसके लिए फीड अति आवश्यक है, क्योंकि फीड वो चीज़ है जिसमें 10 अलग अलग इंग्रेडिएंट्स को मिला के तैयार किया जाता है उस पशु के लिए जिसके लिए आप इसे ले रहे हैं। तो आज हम जिस बैलेंस फीड की बात कर रहे हैं वो वेस्ट बंगाल डेयरी एंड पोल्ट्री डेवलपमेंट कॉरपोरेशन लिमिटेड है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल की ही एक संस्था है। यहाँ पे आपको लगभग हर वो पशु पक्षी जिन्हें हम फार्म में पालते हैं, वो हंस हो या मुर्गी, बकरी हो या गाय, सूअर हो या मछली, हर तरह का पशु पक्षी के लिए यहाँ पे फीड तैयार किया। अब हम बात करेंगे कि आप अपने बकरियों के लिए इस फीड को इस्तेमाल करके कैसे प्रॉफिट कमा सकते हैं। दोस्तों, एक्चुअल में हम लोग बच्चों से लेके जो मीट के लिए तैयार करते हैं और जो पेरेंट्स हैं हमारे बकरियों के, उनके लिए भी एक ही तरह का फीड जैसे चोकर, चलानी, भूसी यही इस्तेमाल करते हैं। जबकि हर उम्र के अलग अलग पशु के लिए आपको अलग अलग फीड होती है, जिसे आप आगे चल कर वीडियो में देख पाओगे कि बच्चों के लिए अलग फीड आती है, जो मीट के लिए तैयार होती है उसके लिए मीट फीड आती है, और जिन्हें आप दूध के लिए पालते हो जिन बकरियों को, उनके लिए मिल्क फीड आती है। तो हर पशु पक्षी के लिए अलग अलग तरह का फीड आता है, उनके अलग अलग उम्र के लिए। और मेरा ये विश्वास है कि अगर आप इसे सही तरह से इस्तेमाल कर सको तो आप बकरी पालन से ज़रूर प्रॉफिट कमा पाओगे। और ऐसा नहीं है दोस्तों कि इस फीड की कीमत बहुत ज़्यादा है। एक्चुअल में अगर आप अपने बकरियों के लिए 5 रुपए के डेली फीड इस्तेमाल करते हो या 10 रुपए की, तो उतने ही मात्रा में आप इस फीड को भी इस्तेमाल कर सकते हो। मगर कम मात्रा में इस फीड को इस्तेमाल करके आप बेहतर रिजल्ट देख पाओगे उन फीडों से जिन्हें आज तक आप इस्तेमाल करते हुए आए हो, या फिर जिन फीडों के कारण आप अपने बकरी पालन से आज तक प्रॉफिट नहीं कमा पा रहे थे। क्योंकि हम लोग जो भी फार्मिंग करें, वो बकरी हो चाहे मुर्गी, गाय हो चाहे भैंस, इनमें ज़्यादातर मात्रा में जो खर्च आते हैं हम लोगों को, वो फीड के ऊपर आती है। और अगर हम लोग सही फीड ही इस्तेमाल ना कर सकें तो फिर प्रॉफिट की उम्मीद कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप में से कोई भी किसी भी तरह के पशु पक्षियों के लिए फीड खरीदना चाहते हैं तो हमसे संपर्क कर सकते हैं। मगर आपको मिनिमम 10 बैग या फिर 5 क्विंटल लेना ही होगा। अगर आपको वीडियो